तो माफिक किसके बिना मीरा को कुछ भी नहीं सुहाता कृष्ण के बिना कृष्ण अपने हाथों से गोपियों पर क्या डालते हैं चंदन केशर कंकिस संग कौन विराजमान है तो श्यामा अर्थात राधा तो विद्यार्थी मित्रों आपरे जे बात केली तुम्हारे अन्य विषया के अन्य कोई माहिती ज्योति होय तो वेद डिजिटल एजुकेशन नामनी एप्लीकेशन पण छे जेमा नीचे मुझबनी माहिती तमने मळसे જેમાં દરેક ધોરણના બધા જ વિષયના પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો મળશે દરેક પ્રકરણના સ્વાધ્યાયની સમજૂતીના વિડીયો ધોરણના વિષય પ્રમાણેનું મટિરિયલ સ્વ અધ્યયન પોથીના સમજૂતીના વિડીયો એકમ કસોટીના વિડીયો અને ખાસ બધા જ વિષયના પરીક્ષાના પેપર જ્યારે આવે પરીક્ષા ત્યારે પેપરની સમજૂતીના વિડીયો અને પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ આપણી આ વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી મળી જશે બરાબર છે ગુગલ પ્લે ઉપર જઈને ડાઉનલોડ કરી શકશો તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરશો ચાર અંક ઓટીપી આવશે તમારા ભાઈ બેન સગા સંબંધી વગેરે મિત્રોને તમે શેર કરી શકો પછી એમાં જશો એટલે કોમર્સ હોય તમારું આર્ટસ હોય જે હોય એના વિષયો ખુલશે બારમા જશો એટલે એટલે વિષય પ્રમાણે તમને પાઠ પ્રમાણે વિડીયો મળશે अतः तो शाला मित्र नामनी एप्लीकेशन में धोरण प्रमाणे विषय प्रमाणे तुमने वेद डिजिटल का वीडियो फ्री में मरसे। मतलब खास तुम्हारा मित्रों दोस्तों ने कह दो। बीजो प्रश्न निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर एक-एक वाक्य में लिखे मीरा को किसने आने के लिए कहा है? मीरा को हरि ने आने के लिए कहा है। कृष्ण क्या कर रहे हैं? कृष्ण होली खेल रहे हैं। कृष्ण के साथ कौन-कौन होली खेल रहा है? तो कृष्ण के साथ राधा और व्रज की युवा नारिया होली खेल रही है कृष्ण किस राग में गीत गा रहे हैं? है। कृष्ण धमार राग में गीत गा रहे हैं। है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए मीरा का हृदय क्यों व्याकुल हो उठा है तो मीरा को भगवान के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है मीरा को भगवान के दर्शन की प्यास है वे भगवान के दर्शन की आशा लगाए बैठी है पर अब तक उन्होंने दर्शन नहीं दिए हैं इसलिए उनका हृदय व्याकुल हो उठा है मीरा क्यों दुखी है तो मीरा भगवान के दर्शन की आस बैठी है है वे सोचती है भगवान कब उन्हें दर्शन देते हैं मीरा को भगवान के चरण कमलों के दर्शन की लगन लगी है उन्हें भगवान के दर्शन नहीं हो पा रहे हैं इसलिए मीरा दुखी है कृष्ण कैसे होली खेल रहे हैं तो कृष्ण युवा व्रज नारियों और प्राण प्यारी राधा के साथ होली खेल रहे हैं वे मुरली डफ और चंग की ध्वनि पर धमार गीत गाते हुए तालियां बजा रहे हैं। वे अपने हाथों से चंदन और केसर छिड़क रहे हैं और अपनी मुट्ठियों में लाल लाल गुलाब भरकर सब पर डाल रहे हैं। प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चार पांच पंक्तियों में लिखिए प्रथम पद का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए तो मीरा हरि के वियोग में व्याकुल है वे कहती है कि हरि के बिना मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है भगवान परम स्नेही है भगवान हमारे है और मैं भगवान की हूँ बिना हरि के मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है भगवान ने दर्शन देने का वादा किया था लेकिन अभी तक उन्होंने दर्शन नहीं दिया इसलिए मेरा हृदय मेरा प्राण बहुत व्याकुल हो रहे हे भगवान मेरे दर्शन की उम्मीद आप कब पूरी करेंगे और मुझे दर्शन देंगे हे भगवान आपके कमल रूपी चरणों में मेरा हमेशा ध्यान लगा रहता है आपके दर्शन नहीं हो रहे हैं इसलिए मैं दुखी हूँ मेरा कहती है कि हे प्रभु मुझे दर्शन दीजिए आपके दर्शन पाकर मुझे जो आनंद प्राप्त होगा उसका वर्णन नहीं किया जा सकता बीजो प्रश्न है व्रज में कृष्ण द्वारा होली खेलने का वर्णन कीजिए तो व्रज में श्री कृष्ण होली खेल रहे हैं इस अवसर पर बांसुरी चंग और डफ के अनोखे स्वर सुनाई दे रहे हैं। श्री कृष्ण के साथ व्रज की युवा नारिया तथा तो प्राण प्यारी राधा जी है श्री कृष्ण इस अवसर पर अपने हाथों से चंदन और केसर का छिड़काव कर रहे हैं। वे अपनी मुठियों में लाल लाल गुलाल भरकर सबके ऊपर डाल रहे है छेल छबीले सुंदर कन्हैया ताली बजा बजा कर धमार के गीत गा रहे हैं इस तरह व्रज नारियों के साथ फाग खेलने से